ଆମେ ଲାଷ୍ଟ କ୍ଲାସ୍ରେ ଲଗାରିଦିମ୍ର କିଛି ନିୟମ ପଢ଼ିଥିଲେ। ଆଜି କିଛି ସାଧାରଣ ଭାବରେ ୟୁଜ୍ ହେଉଥିବା ବେସ୍ର ଲଗାରିଦିମ୍ ଦେଖିବା। ତ କିଛି ସାଧାରଣ ଭାବରେ ୟୁଜ୍ ହେଉଥିବା ଲଗାରିଦିମ୍ ହେଉଛି, ପ୍ରଥମ ହେଉଛି କହୁଛି କମନ୍ ଲଗାରିଦିମ୍, କମନ୍ ଲଗ୍ ବା ସାଧାରଣ ଲଗାରିଦିମ୍, ସାଧାରଣ ଲଗାରିଦିମ୍ ଲଗ୍। ସେଇଟା କ'ଣ କହିବ, ଯେତେବେଳେ ମୋର ମନେକର ଲଗ୍ ମୁଁ କରିଥିଲି ଲଗ୍ ଏ ଏକ୍ସ, ଏଇଠି ଏ ଏ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 10 ହୁଏ ତାକୁ ଆମେ ସାଧାରଣ ଲଗାରିଦିମ୍ କହୁଛେ। ତାହେଲେ ଆମେ ଲେଖିବ ୱାଇ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଲଗ୍ 10 ଏକ୍ସକୁ ଆମେ କହୁ ସାଧାରଣ ଲଗାରିଦିମ୍। ଏହାକୁ ସାଧାରଣ ଭାବରେ ଲଗ୍ ଏକ୍ସ ବି ଲେଖିଥାଉ, ଆମକୁ 10 ଲେଖିବା ଦରକାର ପଡ଼ିବନି। ସେହିପରି ଆମେ ଆଉ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଦେଖିବା, ଆଉ ଗୋଟେ କହୁ ନ୍ୟାଚୁରାଲ ଲଗାରିଦିମ୍, ନ୍ୟାଚୁରାଲ ଲଗ୍ ବା ସ୍ୱାଭାବିକ, ସ୍ୱାଭାବିକ ଲଗ୍। ଏଇଟା କ'ଣ କହୁ, ଯେତେବେଳେ ଏଇ ଆଧାରଟା ଇ ଥାଏ, ଇ ଥାଏ ତାକୁ ଆମେ କହୁ ସାଧାରଣ ଲଗାରିଦିମ୍। ତାକୁ ଆମେ କ'ଣ ଲେଖିବାକୁ ଏଲେନ୍ ଏକ୍ସ ସାଧାରଣ ଭାବେ ଲେଖାଯାଏ, ଇ ଲେଖିବା ଦ୍ୱାରା ଆମେ ଲେଖିବୁ। ଏଇଠି ଲେଖୁ ଖାଲି ଲଗ୍ ମାନେ ଆମେ ଆଧାର କହିବା 10, ଏହାକୁ କୁହାଯାଏ ସାଧାରଣ ଲଗାରିଦିମ୍ ଏବଂ ଆକୁ କୁହାଯାଏ ସ୍ୱାଭାବିକ ଲଗାରିଦିମ୍, ଯେଉଁଠିକି ଇ ଏକ ଅପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା, ଅପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ତୁମେ ଜାଣିଥିବ, ଯାହାକି 2.7183। ତ ଆଉ ଟିକେ ଜାଣି ତ କ'ଣ ଜାଣି ଶିଖି ଦେଖିବା, ଗୋଟେ ସାଧାରଣ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଦେବା। ତାଙ୍କର ଲଗ୍ 5 ଅଛି, ତ ମାନେ କ'ଣ, ତାହେଲେ ଲଗ୍ 10 5 10 5 log 5 base 10, ତାକୁ ଲେଖିପାରିବା ଲଗ୍ 10 10/2, ଯାହାକି ଆମେ ଜାଣିଛେ ଆକୁ କେମିତି ସଲ୍ଭ କରିବା, ଲଗ୍ 10 10 ମାଇନସ୍ ଲଗ୍ 10 2, ଏଇଟା ହେଉଛି 1 ମାଇନସ୍ ଲଗ୍ 2 ବେଷ୍ଟ। ଆକୁ ଆମେ ଟେବୁଲ୍ ୟୁଜ୍ କରି ଜାଣିବା, ଆମେ ଶିଖିବା ଆଉ ପର ପଢ଼ିବା 3010, ଏଇଟା ଆମେ ଟେବୁଲ୍ରୁ ବାହାର କରିବା, ଏଇଟା 6090। ଆମେ ସାଧାରଣ ଭାବରେ ଲଗ୍ 2, ଲଗ୍ 3, ଲଗ୍ 7କୁ ଆମେ ଲଗ୍ 2, ଲଗ୍ 3, ଲଗ୍ 7 ସାଧାରଣ ଭାବରେ ୟୁଜ୍ କରାଯାଇଥାଏ। ତା ଭାଲ୍ୟୁଗୁଡ଼ା ତୁମେ ମନେ ରଖିପାରିବ, ଏଇଟା ସାଧାରଣ କୋଶ୍ଚିନ୍ରେ ଦିଆଯାଇଥାଏ, ଏଇଟା ଆମେ ଟେବୁଲ୍ରୁ ମଧ୍ୟ ଏଇଟା ପାଇପାରିବା। ତାପରେ ପଢ଼ିବା ଲଗ୍ର ଟେବୁଲ୍ କେମିତି ୟୁଜ୍ କରିବା। ତ ଲଗ୍ ଟେବୁଲ୍ କେମିତି ୟୁଜ୍ ହେବ, ତା ଆଗରୁ ଲଗ୍ ଟେବୁଲ୍ ଆଗରୁ ଆମେ ଦେଖିବା ଟିକେ, ମନେକର ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟା ଅଛି, ଆମକୁ ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟା ଅଛି ଏକ୍ସ ଅଛି 0.003123। ଆମେ ଆଗରୁ ଦେଖିଥିଲେ ଘାତ ରାଶିରେ ଆକୁ ଏମିତି ଲେଖାଯାଏ, ଗୋଟେ ଅଙ୍କ ପରେ ଦଶମିକ 1, 2, 3 ଇଣ୍ଟୁ 10^2 କେତେ ହେବ -3। ଏହାକୁ ଏକ ସାଧାରଣ ରୂପ କୁହାଯାଏ ବା ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ଼ ଫର୍ମ ବା ପ୍ରାମାଣିକ ରୂପ କୁହାଯାଏ ଆକୁ। ତାହେଲେ ଏଇଟାକୁ କ'ଣ ହେଲା, ସାଧାରଣ ରୂପ ଆଲଫା ଇଣ୍ଟୁ 10^n, ଏଇ ଏଇଟା ସାଧାରଣ ରୂପ ହେଲା, ଏଇ ସାଧାରଣ ରୂପକୁ ଏଇଟା କ'ଣ କୁହନ୍ତି, ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ଼ ଫର୍ମ ବା ମାନକ ରୂପ ଅର୍ ପ୍ରାମାଣିକ ରୂପ। ତ ଏଇ ପ୍ରାମାଣିକ ରୂପରେ ପ୍ରକାଶ କଲା ପରେ ତାକୁ ଆମେ ଲଗ୍ ଲେଖିବେ, ଲଗ୍ରେ ଲେଖାଯାଏ, ତାଙ୍କର ଲଗ୍ ଏକ୍ସ ଲେଖିବା, ତାହେଲେ କ'ଣ ହେବ, ଲଗ୍ ଏଠି ବେସ୍ 10 ଅଛି ଆମର, ଲଗ୍ ଆଲଫା ଇଣ୍ଟୁ 10। ଆମେ ସବୁବେଳେ ସାଧାରଣ ରୂପରେ ପ୍ରକାଶ କଲା ପରେ ଲଗ୍ ନେଉ, ତାପରେ ଟେବୁଲ୍ ୟୁଜ୍ କରିବା। ତା ଅର୍ଥ କ'ଣ ହେବ, ଲଗ୍ ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ଆମେ ଜାଣିଛେ ଏଇଟା ଲଗ୍ 10^n, ଯେଉଁଟା କେତେ ହେବ ଆମେ ଜାଣିଛେ ଏନ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଲଗ୍ 10, ଏଇଟା କେତେ ଲଗ୍ 10 ବେସ୍ 10 ହେଉଛି 1,
प्लस लॉग अल्फा कहते हैं वो वाइन प्लस लॉग अल्फा को कहते हैं हमारा कैरेक्टरिस्टिक आपको कहते हैं मल्टीसर तो याको कौन इटा लिखा थी मांटिसा को एम रे ये मांटिसा सब बोले लेस देन वन हुए कहीं की करना अल्फा देखो इटे हमें साधारण रूप परे अल्फा कितने ही परियों सब बोले अल्फा स्टैंडर्ड फॉर्म रे अल्फा सब बोले ए के बाय एक तो बड़ा होगा वो लेस देन टेन होगा हम यानी चल लॉग टेन कितने वन लॉग वन टा जीरो तो जीरो टू लॉग अल्फा जीरो टू वन रहे ताले मांटीसा सब बोले लेस देन वन हुए हमें एक एग्जांपल नहीं करीबा है लॉग टेबल अगर हमारा ची लॉग 0.003428 केमिति करीबा लॉग टेबल दे यूज करीबा देखो हमें एडी सब बोले हमें आपको स्टैंडर्ड फॉर्म में प्रकाश करूँ तो 3.428 इनटू 10 टू दी पावर 4 10 टू दी पावर माइनस 3 ताले आप किंतु लिख पा रहे होगा जान ले कैरेक्टरिस्टिक कितना होगा माइनस 3 प्लस लॉग 3.428 यहाँ को हमें टेबल रूप बाहर करेगा ये जो टेबल दिया है ये चार अंक विशिष्ट टेबल आम यूज कर पार यूज कर देख आम आम के लॉग 3428 तो आम के यूज करवा देख ये प्रथम नवा 3 4 प्रथम दीटा डिजिट को तापर 2 प्रथम रु लिखा 2 से हिसाब से लिखा कैसे 5340 तापर अच्छी 2 8 तार कहते हैं 8 कहते हैं अब 8 10 सही हिसाब है ताले आपका हमें लिखी हुआ हम देख लिए 3 4 पाइन अब 3 4 तापर 2 तो ए संख्या को नो बा दशमिक रे लिखी हुआ 0.5340 तापरे चतुर्थ अंक पाइन 8 है लिखी हुआ पॉइंट लिखी हुआ पॉइंट 0.0010 है ना एटा ये वाला प्रथम है 0.5340 या चतुर्थ अंक पाई चारटा बिंदु परे अंक परे पॉइंट दिया हुआ ताले एटी कौन लिखि परबा हमें 0.5328 को लिखि परबा लॉग रु 0.5 ए सॉरी ता 34 5340 प्लस 0.0010 तर कहते हैं ला 0.5350 ताले बुझी पाल लेते हैं कि प्रथम अंक दीटा इपुट देखिबा तापरे द्वितीय अंक एटू देखिबा सारणे रु 0.5340 होला तापरे 8 8 है सही 34 रो रे देखिबा 10 तो एमिति बाहर कर दे तबे जानिले तेला माइनस 3 प्लस 0.5350 तो साधारण हम आपको भी लिख परियो तुम ऐड कर लिख परियो साधारण रे लॉग रे ए माइनस 3 कैरेक्टरिस्टिक को 3 बार लिखा जाए 3 बार 0.5350 ए साधारण फॉर्म आपको तुम डायरेक्ट ऐड करके लिख लेबे किछि भूल नै किंतु ए ऊपर लिखा जाए जदर कि एंटी लॉग बार करियो को हम सुविधा हो तो अर्थ हो माइनस 3 कैरेक्टरिस्टिक्स और एटा हो मल्टीस 0.5 से पर आउ गोटे एग्जांपल नब लॉग 250.7 सही पर हम लिख पर बाबू लॉग स्टैंडर्ड फॉर्म में 2.507 इनटू 10 टू द पावर 2
तो कौन करिवा लिखिवा कैरेक्टरिस्टिक केते हबो 2 log 10 टू द पावर 2 माने 2 प्लस log 2.507 तले सेमती प्रथमे 2507 टेबल केन देखिवा देखो एडी 25 प्रथमे 25 तापर 0 देखियो एटा तापर 7 एटु देखिवा 7 सेटी 12 तले कोन लिखिवा log 2.07 के लिखिवा एटा केते हबो 0.3979 प्लस एटी केते 0.0012 वर्ड केते हबो 0.3991 तो हम एटी लिखिवा 2 प्लस 0.3991 इक्वल टू 2.3991 जो टिकी एटा कैरेक्टरिस्टिक्स एटा होची मानसिसा तो हमें लॉग रो व्यवहार सिखिले एपे हमें पढ़ीबा एंटी लॉग एंटी लॉग कौन मन कर हमर अछि y इक्वल टू लॉग x हमें चाहू छी x रो वैल्यू बाहर करिवा तो सेठी हमें एंटी लॉग जोटा की उल्टाटा तर केते लिख परिबा x इक्वल टू एंटी लॉग y एन पहले माने एंटी लॉग y माने 10 टू द पावर y हम x टा तुम जानि छो एटी 10 अछि बेस खाली अर्थ कॉमन लगा दे 10 टू द पावर y ताले x इक्वल टू एंटी लॉग y बा 10 टू द पावर y ताले हम कोन जानले लॉगरिथम एंटी लॉगरिथम परस्पर विपरीत प्रक्रिया एटी एक्स टा ग्रेटर देन थ्री तुम जानी चाहू या लॉग ओ एंटी लॉग परस्पर विपरीत विपरीत प्रक्रिया तारे किछि हमें नोट करबाय टू तले को लॉग ऑफ एंटी लॉग केते हो एक्स कारण विपरीत प्रक्रिया खाली एक्स एंटी लॉग तबरे लॉग करले माने एक्स हला सेई परे एंटी लॉग ऑफ लॉग एक्स केते एक्स आका मध्य प्रूफ करि परबा देखो मन कर हम नेले एटी एंटी लॉग एक्स टाकू जेड नेले त अर्थ कोन एंटी लॉग एक्स टा मन करो जेड नेले त अर्थ लॉग जेड इक्वल टू एक्स एटा हला ताले लॉग जेड टा कोन जेटा हो एंटी लॉग ऑफ एक्स कते एक्स एंटी प्रूव हो गया तले हमें देखिबा किम टेबल एंटी लॉग टेबल केमति यूज करियो मन करो ओटे एक्स अछि लॉग एक्स अछि एन प्लस लॉग अल्फा जोटा कि हमें लिखते लॉगरिथम लॉग एक्सटा ताले एक्सटा केते हबो एंटी लॉग ऑफ एन प्लस लॉग अल्फा कम लिखि परिबा एको लिखिबा 10 टू द पावर एन इनटू एंटी लॉग लॉग अल्फा तो लेला तो लेटी कौन 10 टू द पावर एन इनटू अल्फा तो यही हिसाब रे हमें एंटी लॉग टेबल यूज करिबा एको एक एग्जांपल नै देखिबा हमें तो लियो एंटी लॉग 1.0592 तो केमते लिखियो हमें एंटी लॉग
वन प्लस 0.0592 यहाँ हूँ कैरेक्टरिस्टिक्स लिखा 10^1 इंटू इंटू ल 0.0592 तो यह टेबुल रु निर्णय करवा देख 0592 जपर आम लॉग टेबल यूज करते देखा देख 0.5 रही है ये 0.059 करेस्पोंडिंग 9 हेले आमर आस 1.1462 हेले 1 तो कमी लिखा 0.2 लिखा कमी 0.0592 को अंटिल लगर लिखा 1.146 प्लस 0.001 तो यहीपर लिखा तो कत 1.147 10^1 इंटू 1.147 तो कत 11.47 तो यार आंटिलग है 11.47 से पर आम आउ गोटे एग्जांपल नवा कर आंटिलग माइनस 2.902 आंटिलग आम बाहर कर केमती करवा आम साधारण देखी आम के लिख नेगेटिव नंबर को आम लिखू आंटिलग लिखा केमती इटा एक नेगेटिव नंबर इटा केमती लिखा माइनस 2 माइनस 0.902 ताप केमती लिखा आंटिलग माइनस 3 प्लस 0.0198 ताकू लिखा यहाँ यहाँ हूँ 3 माइनस 3 हूँ 3 बार ताकू लिखा 10^ माइनस 3 इंटु आंटिल सॉरी यहाँ हूँ 9802 हाँ तो यहाँ के हम आंटिलग 0.0198 तो सही पर हमें निर्णय करवा ये आंटिलग टेबुल केमी हम 0198 तो 01 तापर 9 ठीक 8 देखिए यहाँ 8 तो कमी लिखा आपको 1.045 प्लस 0.002 तो 1.047 तो आर भैल्यू के 10^-3 इंटू 1.047 तो यहाँ के 1.047 10^-3 तो आम जान लें कमी ल आंटिलॉक टेबल यूज कर निर्णय कर गोटे एग्जांपल लिखा आंटिलॉक और लॉग व्यवहार देख मनकर आम निर्णय करार अच्छी 10√700 तो कमी निर्णय करवा देख आपको निर्णय करने आमको बहुत डिफिकल्टी हे इसमें आपको आम लॉग व्यवहार कर एक्स इक्वल टू 100√700 ताको लिख लॉग रे लिख लॉग एक्स के हम लॉग एक्स हम लॉग 100√1/7 आम जानी यहाँ तो यहाँ के 1/7 लॉग 100 तर यहाँ को कैसे हम 1/7 इंटू लॉग यहाँ हूँ लॉग मैंने लॉग 10√2 ताले हम 1/7 इंटू 2 लॉग 10 यहाँ के वन तुम जाचे तो यहाँ हम 2/7 तो यहाँ के 0.2857 हरण कर देख तो देख एक्स कहते हर कर पुणी देख एक आंटिलग नहीं जाओ एक्स इक्वल टू आंटिलग 0.2857 तब व्यवहार देखिले आम आंटिलग टेबल केम यूज कर तुम यहाँ चेक कर आर आंसर आस 1.931 से आ गोटे एग्जांपल नवा मन कर आम एक्स इक्वल टू 0.4771/0.3010 तो आपको कैन व्यवहार करपर आपको लॉग नहीं जाओ तुम्हें यहाँ के दरकार लॉग एक्स नहीं जाओ के हम
কত হব লগ 0.4771 মাইনাস তুমি জানিছো এটা 0.3010 তাকো সেমতি লগ ভ্যালু কেন বাহার করিব এটাকো এটাকো সাধারণ রূপে লিখিব তারপর নির্ণয় করিব সাধারণ রূপে লিখলে কত হব এটা 4.771 ইনটু 10 টু দা মাইনাস 1 তাকো নির্ণয় করিব তারে মাইনাস 1 হব প্লাস লগ 4.771 সেপরি মাইনাস মাইনাস 1 প্লাস লগ 3.010 তাকো সাধারণ রূপে লিখি তুমি করিব তাহলে আপনি কেমতি এটা কত ভ্যালু আসবে 0.6786 সেইটা পরে প্লাস এটা মাইনাস 0.4786 এটা হচ্ছে ক্যানসেল হয়ে যাবে এই দুইটা ভ্যালু এটা কত 0.2 তো এক্স ভ্যালু কেন ধার করিবা আনটি লগ অফ 0.2 তাকু সেমতি ভার করিবা আনটি লগ টেবল রো আন্টি লগ আপ লিখ পরিবা আন্টি লগ 0.2000 তো এটা কো বাহার করি পরিবা এটা আসিব 1.583 তাহলে এইপরি আমি দেখিলে লগ আন্টি লগ ইউজ করি কেমতি গুণন ও হরণ কো আমি সহজ করি পরিবা তবে আমি আউ গোটে এক্সাম্পল নবা এটি দেখো মনে কর আমার আছি ইয়া নির্ণয় করিবা 15.75 1/3 ইন্টু 0.1562 বাই 5.367 তো আকু আমি কেমতি ব্যবহার করিবা আকু আমি লগ ব্যবহার করি আর আসন্ন মান নির্ণয় করি পারিবা যোটা কি নিয়ার ইকুয়াল টু হব ভ্যালু তাকু আমি লগ ব্যবহার করি করিবা সেইপরি আমি নবা লগ এক্স লগ এক্স টাইম লিখিবা লগ অফ 15.75 টু দি পাওয়ার 1/3 প্লাস লগ 0.1562 মাইনাস লগ 5.367 তো আকু আমি নির্ণয় তুমি নির্ণয় করিব এটা কেমতি করা যায় তার আনসার আসবে কত মাইনাস 2 প্লাস 0.8630 বা 2^0.8630 এবং আকু পুনি এক্স র ভ্যালু কেমতি বার করিব আনটি লগ অফ লগ 2^0.8630 তা পুনে আনটি লগ ইউজ করি কি টেবল ইউজ করি পুনিলে করিব তুমি এটা হবো মাইনাস 10^-2 ইন্টু আনটি লগ 0.8630 ভ্যালু আসিব 7.295 ইন্টু 10^-2 হল তাহলে আমি